ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੋਏ ਹੱਥ ਜੋੜ ਸਾਵਧਾਨ ਇਕਾਗਰ ਚਿੱਤ ਹੋ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਸਰੂਪ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰਦੇ ਹੋਏ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਮੰਤਰ ਆਪਣੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਪਰਲੋਕ ਸੁਧਾਰ ਚੁੱਕੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਦੀ ਆਤਮਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਉੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਉਜਲੇ ਭਵਿੱਖ ਲਈ ਪਿੰਡ ਸਮੁੱਚਾ ਸਮਾਜ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਲਈ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਮੰਤਰਾਂ ਦੇ ਜਾਪ ਜਪੀਏ ਜੀ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਆਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਤਨ ਤਨ ਛਤਰ ਚਬਰ ਤਖ ਦੇ ਮਾਲਕ ਬਾਣੀ ਕੇ ਬੋਹਿਤ ਸਾਰੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਗਿਆਨ ਦਾਤਾ ਪਤਿਤ ਪਾਵਨ ਭਗਤ ਬਸ਼ਰ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਰਮ ਪਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਸਾਜੀ ਨਿਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸਿੰਘ ਜੀਓ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੇ ਖਾਸ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਤਸੰਗੀ ਜਨੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮਾਤਾਓ ਵੀਰੋ ਭੈਣੋ ਬੱਚਿਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਹਰੀ ਜਸ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨ ਦਾ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਅੱਜ ਦਾ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕ ਪਰਿਵਾਰ ਸਰਦਾਰ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਹਿਤੀ ਪਰਿਵਾਰ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਭੋਗ ਪਾਉਣੇ ਕੀਤੇ। ਭੋਗ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਕਲਯੁਗ ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਜਪੀਏ ਲਾਏ ਧਿਆਨਾਂ ਦੇ ਮਹਾਂਭਾਗ ਅਨੁਸਾਰ ਜੋ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਨਵੀਂ ਫੁਲਵਾੜੀ ਚੱਲੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਹੈ ਉਹ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਕੁਛ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਆਖਰੀ ਸ਼ਬਦ ਜੋ ਦਾਸ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਖਾਲਸੇ ਬਾਰੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪੰਥ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਕਰਨ ਦਾ। ਖਾਲਸਾ ਕਾਲ ਪੱਕੀ ਫੌਜ ਜਾਂ ਖਾਲਸਾ ਮੇਰਾ ਰੂਪ ਹੈ ਖਾਸ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਉਪਮਾ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਿਰ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਕੀਰਤਨੀ ਜਥੇ ਦਾ ਸਮਾਗਮ ਜਿਹੜਾ ਦੀਨਪੁਰ ਪਿੰਡ ਹੈ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਕੋਲ ਕੁਛ ਸੰਗਤਾਂ ਉੱਥੇ ਗਈਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਧੂੜ ਲੈਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ ਸੋ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ। ਦਾਸ ਦੋ ਚਾਰ ਬੇਨਤੀਆਂ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਕੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛਾ ਕੀ ਗਲਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਮਨੁੱਖਾ ਜੀਵਨ ਦਾ ਲਾਹਾ ਕੀ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇਸ ਜੂਨ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਭੇਜਿਆ ਇਹ ਤੋਂ ਥੱਲੇ 84 ਲੱਖ ਜਿਹੜੀ 83 ਲੱਖ 99,999 ਜੂਨੀ ਹੈ ਉਹ ਜੂਨੀ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਸਾਡਾ। ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਪਰ ਉੱਠਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸੂਝ ਸਾਨੂੰ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਰਾਜ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੰਦਾ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਆ ਕਿ ਇਹਦੀ ਰੂਹ ਅੱਗੇ ਪਲਾਇਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜੇ ਅੱਗੇ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜੋ ਹੈ ਵੇਰਵਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ। ਅਗਲੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ
कि जेड़ा नाल नाल गुरु पातशाह ने इन्हां बच्चियां नूं जां इस परिवार नूं कोई समर्था बख्शी है उस समर्था दे देण इन्हीं कोई अपना नवें मकान की सारी भी लैनी है वह भी गुरु चरणां च बेनती करनी है कुछ होर भी जत्थे वालों जां मैनूं नहीं पता संगतां ने सहयोग नाल कुछ पिंड दे लोड़वंदियां नूं जो गुरु दे दित्ते हुए चों कुछ ना कुछ जो आप जी देख रहे हो वह बाद तुहाडे मीडिया च आ जाणा है सारा इकट्ठा कीता होया उन्हें ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੇਵਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਸਬਜੈਕਟ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ ਵੀਰ ਬੈਠਾ ਸਨਾਤਨੀ ਇੱਕ ਈਸਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਭਾਵ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਝੰਡਾ ਝੁੰਡਾ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕੇਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਖੰਡਾ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਈਸਾਈ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਕ੍ਰਾਈਸ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਸਲੀਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਰੋ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕ੍ਰੋਸ ਲੜਿਆ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਧਰਮ ਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਹਰਾ ਕੱਪੜਾ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਕਬਰ ਤੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਰਾ ਰੰਗ ਉਹਦੇ ਉਹਦੀ ਸੂਚਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧਰਮ ਦਾ ਹੋਊਗਾ ਰੰਗ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਕਲਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ ਉਹ ਤਰਸੂਲ ਉਹਨੀ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਤਰਸੂਲ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਲਾਲ ਝੰਡੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨੀਲੀ ਹਰੀ ਝੰਡੀ ਹੈ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਦਿਰ ਹੈ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਗਿਰਜਾ ਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਮਸੀਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਚੰਦ ਤੇ ਤਾਰਾ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਚੰਦ ਤੇ ਤਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਝੰਡਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਹਨੇ ਚੰਦ ਤੇ ਤਾਰਾ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਚਿੰਨ੍ਹ ਜਿਸ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਧਰਮ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਫਰਕ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖਣਾ ਹਿੰਦੂ ਦਾ ਨਾਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਾ ਈਸਾਈ ਦਾ ਨਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਵੀ ਫਰਕ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਫਰਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਫਰਕ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਬਣਨਾ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਣਾ ਆ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਮਸੀਤ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਬਣਨੀ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਕੁਬਰਾਂ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਕਬਰ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਅਸਲੀ ਹਿੰਦੂ ਕਬਰ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਨਾ ਉਹ ਮੰਨਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲੀ ਹਿੰਦੂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨੂਗਾ ਈਸਾਈ ਵੀ ਕਦੇ ਵੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨੂਗਾ ਕਬਰ ਬਣਾਉਣਗੇ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਫਰਕ ਹੈ ਗਿਰਜਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਬਣਾਊਗਾ ਉਹਦੇ ਚ ਕੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਗ੍ਰੰਥ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਈਸਾ ਜੀ ਦੀ ਫੋਟੋ ਰੱਖੀ ਜਾਊਗੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਪੂਜਾ ਕਰਨਗੇ ਹਿੰਦੂ ਕਿਵੇਂ ਪੂਜਾ ਕਰੂਗਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ ਕਰੂਗਾ ਸਿੱਖ ਕਿਵੇਂ ਪੂਜਾ ਕਰੂਗਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਧੀ ਵਿਧਾਨ ਨਾਲ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਹੈ ਅੱਠ ਧਰਮ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣਾ ਧਰਮ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਇਹਦਾ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਧਰਮ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਏ ਬੁੱਧ ਆਇਆ ਜੈਨ ਆਇਆ ਯਹੂਦੀ ਪਾਰਸੀ ਈਸਾਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਲੇਟ ਆਇਆ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਠੀ ਇਹ ਹੈ ਧਰਮਾਂ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅੱਡ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਚ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸੁਖਾਸਣ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਣੇਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਿਚਨ ਜਾ ਲੰਗਰ ਬਣਿਆ ਹੋਣਾ ਪਰ ਇਹ ਲੰਗਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਗਿਰਜੇ ਦੇ ਲਾਗੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਊਗਾ ਅੱਜ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਣ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਪਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲਦਾ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੀ ਲੰਗਰ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੀ ਲੰਗਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲੂਗਾ ਨਾ ਬਣਦਾ ਦੇਖ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਗਲੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੰਗਰ ਨਹੀਂ ਬਣੂਗਾ ਅੱਜ ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਣ ਮੈਂ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਖਾਣ ਦੀ
पर सिखां दे गुरुद्वारे दे नाल लंगर जरूर होगा। इस दे नाल अगली एक फर्क है कि सिखां दा आनंद कार्ज किया जाएगा बच्ची बच्चे दा जान के शैतान ना कोई पंगा पाना। पहला पहला ठीक चलता रहा, हुण पहला नहीं ना कीता इहने। एक गल चलनी नहीं सिखाणी पर तुसी चलानी है। तुसी सिख हो के हिंदू हो यह अपनी सोच है। जिथे असी भारतीय उथे असी भारतीय है, जिथे असी पंजाबी है उथे कौन है असी पंजाबी है। पंजाबी हिंदू भी है, पंजाबी ईसाई भी है, पंजाबी मुसलमान भी है, पंजाबी सिख भी है। किसी मोबाइल की कई बार क्रिकेट होंगी होंगी जान के कोई ना कोई शैतानी करनी होंगी कोई नहीं। इस करके प्यारे हो मेरा सिर्फ एहो सब्जेक्ट होंगे सिखा दे आनंद कार्ज होंगे ने बड़ी विधि नाल होंगे। लड़की मुंडे दे खब्बे पासे बैठूगी सज्जे पासे नहीं बैठूगी। उत्थे इक पल्ले दा रस्म की जाऊगी, पल्ले दा शब्द गुरबाणी चो पढ़िया जाऊगा। मुसलमानों के निकाह किए जाएंगे, उन्हां दा काजी करूगा, काजियां बामणा की कल थकी। हिंदुओं का विवाह बामण पड़ेगा, अग बाल के पड़ेगा, कुड़ी ते मुंडा फेरे लैणगे अग दे आले दुआले सत पल्ला वह भी फड़ाणगे। मुसलमानों बारे मैं ज्यादा नहीं पता, पला पुला नहीं मन जापदा फड़ाते ना ईसाई फड़ाते होने। सिखा च हिंदुओं में गल है ये साडा बंदा चढ़ाई करते असं की करना किमें उहदा संस्कार करना। मुसलमान ने किमें दफनाना, असनाई ईसाई ने किमें दफनाना, कबर किन्नी पुटनी है, कबर का सिर किधर नूं करना, कबर दियां लत्तां किधर नूं करनियां उहदियां। एक धर्म के कायदे कानूनों में गल आई है। हिंदू ना किवें मिलना एक दूजे नूं, उन्हें कहना राम राम जा नमस्ते। मुसलमान ना किवें फेस टू फेस मिलना, उन्हें कहना सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम। ईसाई ने किवें मिलना, उन्हें सलाम अलैकुम नहीं ईसाई ने कहना, उन्हें कहना सलाम। हुण सिख ने मिलना एक दूजे, सिखनी ना सिखनी नूं मिलना जा सिख ने सिख नूं मिलना, इन्हीं मिलना इन्हीं की कहना, इन्हीं सत श्री अकाल नहीं कहना, इन्हीं कहना वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की। जिथे ये फर्क है उथे एक होर फर्क है कि सिख ने सिख किवें बनना। आ गल थोड़े च कमजोर पा दी गई है, सिख ने सिख किवें बनना। एक सिख का बच्चा है तो खुद सिख है, ये फर्क की है। ये फर्क मैं थोड़े नाल साझा करना आ। सिख की बच्ची ने ते सिख ने क्यों बनना, पहले तो असी सिख ताकि सानू गुरुआं दे बचनां दी पालना करन दा समा मिलिया उपालिया करिए। दूसरा इस जिम्मेवारी साडी इस कौम की बनी, ये कौम नूं अगे ले जाण वास्ता पिछले बुजुर्गों ने जदों तो शुरू हुई बड़ा योगदान पाया, बड़ियां कुर्बानियां दित्तियां, बहुत कुछ यतन किया। क्योंकि अज भी मेरा हिंदू वीर नहीं शायद चाहता हो इस भारत को मुसलमान रह जाए जो सिख रहे जो कोई ईसाई रहे, शायद आप अपनी सोच होंगी है। मुबारक है उन्होंने सोच जो उन्होंने बनी है। पहला भी यह गल सी मुसलमान भी सिखा भी कतल करता से हिंदुआ भी कतल करता, वह आंदा भी मुसलमान ही रहन। पर थानू एहसास होना चाहिए एक बाबा नानक का यह मिशन है जेड़ा कहता नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे। हिंदू का भी भला होए, मुसलमान का भी भला होए, हिंदू सच्चा हिंदू होए। क्यों जदों बंदा मरदा आ पहले तो असं मरना किस तरीके ना मरना, ये अत कथनी नहीं सारे ने मरना, मैं भी मरना तुम भी सारे ने मरना। पहले भी कोई बंदा नहीं लभदा, एक पासे जम रहे ने एक पासे मर रहे ने। किदा मरना, कैंसर होके मरना, पे रहना अठ अठ महीने गाला पै जाना, फिर भी जान नहीं टुटनी, लत्तां बंद हो जानियां, अखां बंद हो जानियां, जां ऑन दी स्पॉट एक्सीडेंट नाल उत्थे क्रश हो जाना, जां डुब जाना, जां आप फा लेना, आप अपने आप नूं गोली मारनी है, जां किस तरीके नाल असीं शरीर विच्चों निकलना। हुण की असीं मर के मुक जाना कि रूह अगे जानी, इह मेन टॉपिक है। इस टॉपिक नाल इसल ईसाई भी सहमत है, मुसलमान भी सहमत है, हिंदू भी सहमत है, बाबा नानक भी सहमत है कि शरीर मरदा आ जिहड़ी रूह है वह बिल्कुल बिल्कुल मरदी नहीं, वह नहीं मरदी। मरन हारे जीरा ना है गुरबाणी च दर्ज किया हुआ। अगली बेनती है कि एक धर्म में प्रवेश लेना होना सी। हुण सिख बच्ची ते बच्चे ना खुद सिख धर्म च रलना, वह रलना उन्हें हैगा पंजां प्यारियों तो पौल छड़ के। ईसाई ने रलना आ पादरी कोलों पानी च गोता लैके बपतिस्मा दिता जाना, उन्हें किया जाऊगा भी अज तो तू पिछला मर गया, अज तो तू नवा ईसा का परिवार च जमया आ,
अज तू ईसा का ध्यान रखना परमात्मा का रखना नौकर कौन ने मुलाजम नौकर कौन ने एम एल ए साहब थोड़े नौकर पुलिस एस एस पी की नौकर थोड़ा डीसी की नौकर थोड़ा थोड़े दुध रहे नहीं थोड़ी मलाई भी नहीं पहुंची थोड़े को सारे हड़प गए तो थोड़ा सारा कुछ है अकल नू मारो हाथ हो किसी तरीके ना कट्ठे कट्ठे हो गए मेरे गुरु के बचना की पालना करो होए अकत्तर मिलो मेरे भाई दुबदा दूर करो ले बुलाए वो तद ही होवांगे जो सारे सिखा का गुरु होगा श्री गुरु ग्रंथ साहब तो असं भाई भैं बन के अपनी कौम को अगे लैके जाने का जतन करांगे देश की तरक्की करावांगे बजुर्गों की पग उच्ची रखांगे तो बच्चों के सिर ते पग अपनी दे के सुरखरू होवांगे उन्होंने गल कृपान पा के कछहरा पा के उन्होंने सुरखरू होवांगे भी लै पुत अज तो मैं तेन अपने गुरु गोबिंद सिंह जोड़ जे तू गुरु गोबिंद जुड़िया रहा तेरी ना इथे पिठ लगूगी ना तेरी अगे लगूगी पर जे तू उथों टुट गया तो मेरी भी कोई भी इज्जत नहीं करेगा ना तू अपने चंगे बच्चों नू पाल सकेगा इस करके इन्नी कु बेनती करो प्रभान पीबो पहल खंडे धार होए जन्म सहेला बाहो बाहो गोबिंद सिंह आपे गुर चेला रहनी रह जेड़ा मेरे दसे अनुसार होगा मेरा रहनी वो मेरा सिख होगा तो मैं उदा गुरु होऊंगा पहला रहनी रहे सो सिख मेरा अगली पंक्ति वो नहीं सिखे नहीं होगा वो मेरा साहब होगा तो मैं उदा दास होऊंगा ओ साहब मैं उसका चेहरा पर दूसरे पासे सुनो रहत बिना ना सिख कहावे जे मेरे आखे च नहीं चलना तो मेरा गुरु ते सिख दा तेरे नाल कोई रिश्ता नहीं रहूगा ना मैं तेरी इत्थे इज्जत करा सकदा ना तेनू गार मरन तो बाद तेरी किते ढोई करवा सकदा ऐवें ना अरदासां इदां सोची जा करो वे शराबी दी भी अरदास कर दित्ती जे इहनू चरना च थां दे दो सारी जिंदगी पुठे काम करदा रहा हुण तुसीं अरदास नाल उहदे चरना च थां मिल लई है ऐदा ना इन्हां गल्लां लाओ पहले जीवन च गुरु सिखी नूं धारण करो तकड़े होके लगो ऐसी मेरी बेनतियां ऐनिया बेनतियां करदे आ जे किसे मेरी भैण नूं इन्हां दा भी पूरा जोड़ लैणा पर करन की नशियां तों कुछ हिस्सा बचा साडा ए बचा ते थोड़ा तकड़े हो जे गल समझ च आई तां चुको ते मैनूं थां थां ते इदां धक्का मुक्की ना करो भी साडे कोल भी आ साडे कोल भी आ साडे कोल भी आ की मैं थानूं दे देना जे थानूं गुरु ग्रंथ साहिब तों नहीं कुछ भी मिलिया ते मैं भी थानूं कुछ भी नहीं दे सकदा जे थानूं गुरु गोबिंद सिंह दे वचनां ते विश्वास नहीं ते मेरे ते भी कदे भी विश्वास नहीं हो सकदा मैनूं इस गल दा दुख है कि तुसीं गुरु नानक नूं ठोकर मार गए हैं वह मोहम्मद का नहीं लाट छड़ दे उन्होंने कुड़ियां हजे बुरके पानिया ने जो कादियां अज तक शराब का ठेका नहीं उन्होंने खोलिया डीजा उन्हों का कोई नहीं बजाया उन्हों का कोई मुंडा नहीं जी सुनत ना होए उन्हों का कोई मुंडा किसी मंदिर या मस्जिद या किसी कबर से नहीं जाता थोड़े मुंडिया की हालत है मैं दसो ये क्यों होया उन्हें कदे डीजा नहीं बजाया ब्याह के टाइम भंगड़ा नहीं पिया मुसलमाना का उन्होंने कुड़ी नहीं नंगी नहीं हुई उन्होंने हर बंद की सुनत हुई है तो हर बंदा कहूगा सलाम अलैकुम तो वालेकुम सलाम नमाजा गोडे मार के खड़न गए अगे हथ कर देखो हूं तक हे अल्लाह मेरे ते रहम करी वह नहीं कहे फलाना बाबा मैं आ दे कबर आया फकीर मैं आ दे असी उदे तो को मंगा जे जिदे बारे सानू गुरु ने कहा सबना जिया का एक दाता सो मैं बिसरना जाई वो एक दाता आया जिन्हें हवा पानी मिट्टी काश साड़ी रूह साड़ी आत्मा नाल नाल साड़ी अखां लत्तां ये अखां लत्तां कोई भी बाबा सानू दे हुण नहीं सकदा नहीं तो छे बाहां कर दे फकीर मेरिया छे फुट उठो मेरा कद होर उच्चा कर दे करदे जे किसे ने बाबे ने करना नहीं करन वाला इक्को है करण कारण प्रभ एक है दूसर नाही कोए नानक सिर बलहार ने जल थल महियल सोए इन्नी कु बेनतियां प्रवान करदे होए जे किसे नूं दुख लग्या तां दास गुरु पातशाह तो गुरु की संगत जाड़ के आप जी तो खिमत दा जाच के ते दास नूं मेहर भरिया हथ रख के रस्ते पैंडे सहाई होना ते नाल नाल गुरु गुरु च पाणा ये आप जी शीस बख्शो ते अगला समागम तुसीं आपे निभाओ मेरे मगर बहुता ना पाओ मैं नहीं जाणदा भी मैं थोड़े कोई लीडर बणा जां मैं थोड़े कोई बाबा बन जावा मैं पहला बेनती करदा हुंदा भी मेरी कोई करतूत नहीं है मैं तां सिर्फ गुरु का भौंका आ भी मैं भौंक के तुहानूं गुरु की गल दस रहा अगर तुसीं मननी मनो नहीं मननी ते मैं तुहानूं कुछ नहीं कह सकदा फिर भी मैं बार बार कही जाऊंगा भी भाई सिख बणो गुरु ग्रंथ साहिब दे सिख बण के अगे वधीए इन्नी किसी बख्शो ताकि मैं जिन्हें चर जिंदगी से स्वास है थोड़ी माड़ी टुटी भजी सेवा नभावा तो सादे सादे ब्याह करो पिंड गुरुद्वारे में ही आनंद कार्ज करो गुरुद्वारे में लंगर हाल बनाओ आ समागम बेशक गुरुद्वारे के लंगर हाल में आ जो इन्ने इन्ने पैसे साढ़े लगे है डेकोरेशन से यह पैसा असं बचा किसी चंगे थान पर ला सकते गुरुद्वारे की गोलक गुरु की मूँह बनाओ अपने पिंड अपने पिंड का मेरा पिंड मेरा घर बनाओ मेरा पिंड मेरा देश बनाओ मेरे पिंड का पैसा मुंडे पांच चार लंगर सीखो जो असं भइयां नूं दिंदे पैसे
वह बीड़ियां पीते जरदे खाते हैं वो पैसा जो लंगर का असं उन्होंने लिया के दिने वो आप सर्व करो लंगर बैठा के दौड़िया से गुरु गुरु घर के लंगर बरताओ बैठ के लंगर छको खड़े होकर खाने वाली आदत ना पाओ के नाल नाल अरदास करो लंगर की पहला तो अखीर अरदास करो ये नाल नाल गुरु पातशाह रहमत करन उस गुरुद्वारे आनंद कार्ज हर कुड़ी दे पिंड दी दे उत्थे ही वधिया एक ग्रंथी सिंह दो सेवादार ते नाल नाल लंगर हाल ताकि साडे गरीब अमीर दे काम जिहड़े असीं वो बिल्डिंग वरतीए उत्थों दी साउंड वरतीए उत्थों दा सारा कुछ वरत के असीं अपनी जिंदगी दे दिन कर्जे तो मुक्त होकर कटीए ते गुरु कोलों वधिया अपना जीवन मशाल करिए अमीर ने भी कुड़ी ब्याहनी है ते गरीब ने कुड़ी ब्याहनी है अमीर दे घर भी मौत होनी है ते गरीब दे घर भी मौत होनी है आने वाले समय च असीं अमीर नहीं रहना मैनूं समा बहुत माड़ा नज़र आ रहा बीमारी बड़ी बढ़ रही है ते नाल नाल बेथाकी हो रही है नाल महंगाई वधदी है उहदे नाल नाल साडी रुजगार नूं बिल्कुल थले सुट्टण दा जतन कीता जा रहा सानूं किथे पीएचडी करके सानूं 10,000 रुपये की नौकरी नहीं मिल रही ऐसा हालात आ रहा ना आकड़ो ना बहुता पैसा इन चीज़ों पर बर्बाद करो पैसा बचाना किवें एक टकनीक नूं लियाओ सादा जिहा कपड़ा पाओ बीबियां भी सादा कपड़ा पाउण मैं जनानियां दी मुसलमानां दी तां सिफत करदा पूरी काला जिहा बुरका पा के सब तो ज़्यादा जिहड़ा साडा पैसा अज बर्बाद हो रहा फैशन से पैसे से बर्बाद कपड़े कपड़े से नशे से इलाज से विद्या से भी कुछ पैसा बर्बाद हो रहा नाल नाल गुरु पातशाह जो डेरिया अभी भूकी जाने उ गोलक पाई जाने ये भी साड़ा पैसा फजूल जा रहा 15-15 किलो नहीं लोगों ने खरीदे उत्थे तुसी बैठ नहीं सकते वह किल्या च कोई गुरु की गल नहीं होगी उत्थे कोई अरदास नहीं होगी उत्थे कोई लंगर नहीं होगा उत्थे कोई गुरुआ का ना हिंदुआ का ना होगा ना मुसलमाना का होगा ना सिखा का होगा उत्थे बाबे की टौर हो गई है ये बड़ी साजिश नाल तुहानू कौम नू तोड़न का जतन किया जा रहा जे तुसी ना डेरिया ते ना जाओ कदे भी ते डेरे वाले बाबे नू एक महीने के बिच बिच बाई करके जा रेड़ी ला के रोटी खाने मजबूर हो सकता है ये थोड़ी मेहरबानी है उन्हें तुम चुकया वा पर तुम आप थले जाने उन्हें चुकते जाने इधर ना जाओ जे चुकना तो श्री गुरु ग्रंथ साहब की विचारधारा चुको ये थोड़ा जीवन की शैली समझाएगी ये जुड़िए इनिया बेनती है गुरु प्रवान कपड़े बारे मैं ता कहना भी इतों काफ़ी पैसा बचा सकते हैं इतों मुंडिया ना इतने जाना आ जड़ा कि जिते जोड़ नहर अलीवाल तो सैकल से जाया जा सकता कोई चलान नहीं कटूगा कोई पेट्रोल नहीं लगेगा कोई प्रदूषण नहीं होएगा कोई जी आर सी की लड़ कोई मास्क बनने की भी सैकल से लड़ नहीं रहे क्योंकि सह उदी फुलन दिया बेचारे का मास्क का उन्होंने डिग पूगा मास्क बनने की भी लड़ नहीं रहेगी कोई चीज़ की लड़ नहीं रहेगी शरीर फिट रहेगा तो पैसा काफ़ी बच जाएगा एक्सीडेंटली खतरा भी घट जाएगा साइकिल तो डिगेगा 15 किलोमीटर की स्पीड ना डिगेगा मोटरसाइकिल तो डिगेगा 70 किलोमीटर की स्पीड ना डिगूगा जो 70 किलोमीटर की स्पीड ना बॉडी जाओ डिगूगी वो किन्ना चिर रगड़ती जाऊगी इन्ना फर्क पाएगा इस करके जितों तक हो सकता पैसा बचाओ तो चंगे थां ते जरूर लाओ इधरों ना बचाओ माड़िया पासे दे पैसे नूं बचा के अपने जीवन नूं बच्चों नूं हायर एजुकेशन दो ते अपने गुरु तो जीण दी जा सीखो इन्नियां वे सूटां तों घट लाओ हुण मैनूं कई बार कहना पैंदा वी जिकना बहुत वधिया सूट पाया उहदे घर वाला मुलाजम है ते दूजी ने बेचारी ने घटिया पाया वह घटिया वाली देख के उहनूं सड़दी है भी मैं या तां मैं रोटी नहीं पकानी जां मैनूं भी उदां दा लै के दे वह बेचारा हजे इक खरीददा आ जां उहनूं ना होर पेंट जी पा के आ गई आंदी आ फिर कम खराब हो गया कदे थोड़िया पौंटियां खुलियां कर दतियां कदे पहुंचियां कदे तंग कर दतियां कदे थोड़ियां बांह बाड़ दतियां कदे थोड़े इत्थे ऐदा टिकणू ला दिते इस तो थानू लुटिया किवें जाना ये गल ते मुसलमाना दी मैं तां सिफत कीती है उन्हें काला जब तो कपड़ा पाया नहीं लभण दिते उहदे बुल किहड़े रंग लाए है भरवट्टे किवें किथे कीते है उहदियां बिल्लियां अखां के कालियां अखां कख नहीं लभण दिता पैर तक भी उहदे लभण नहीं दिते जे चप्पल पाई फिर उहदे उपरली माड़ी मोटी पैर दी छाती लभूगी थले उहदा उह भी नहीं कख नहीं लभण दिता मैं नहीं कहता तुसी मुसलमानियां बनो ना मैं नहीं कहता तुसी बुरके पाओ मैं ना कपड़े तो जिथों भी पैसा बचता बचा लो हुण जे असीं सारयां ने इक्को जे पाया होए तो साडे च कोई भी नफरत नहीं होएगी हुण जिहड़ा इक ना जिन्हां वधिया पाया वह तो उदों आकड़ गए जदों उन्हां कठी वाला देखिया हुण एक वधिया होर पा उह तो वधिया पा के आ गई हुण जिहड़ी दूजी वधिया पा के आई हुण वह भी आकड़ गई पहला वह ऐदा आकड़ गई सी भी मेरा वधिया हुण एक होर आ गई वधिया वाली हुण वह आकड़ी तो वह भी ऐ हो गई है तो पहली तो अगे थले बैठी है इन्हां गल्लां चों बचाओ पैसा जिथे बचदा सादे तो सादा जीवन बतीत करो वधिया खाणा रखो खुराक अच्छी रखो थोड़े कपड़े ना टौर नहीं बननी थोड़ी सेहत ना टौर बननी सेहतमंद चीज़ों का ध्यान रखो इस सन बेन बेनती प्रबान करते हुए फतेह बुलाओ जी वाहेगुरु जी का खालसा चल हम तू मेरे नाल नहीं तुरना मैनू होर बाबा बना दे आओ बेटा
Yeah.